अस्सलाम वालेकुम भाइयों, आज कश्मीर मीरपुर के लिए कार्गो जा रहा है। ठीक है, शराजियों का है और इसके साथ एक बड़ा ट्विस्ट है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखे माशाल्लाह से दो बच्चे जो मैंने आपको दिखाए थे वो भी जा रहे हैं। इनको इस तरह पैक किया है, यहाँ पे जो है ना सुराख कर दिए हैं। दरअसल कबूतर अंदर काफ़ी सारे हैं तो मुझे डर है कि ये तोड़ ना दें इसके ऊपर चढ़ के ना। ठीक है, चेक कर लें, ये सारे के सारे शराजी इसके अंदर माशाल्लाह से आज जा रहे हैं। सारे हेल्दी एक्टिव है माशाल्लाह, सारे पीस। ये चेक कर लें, ये इसको बंद करते हैं सेबे के साथ, ठीक है, अच्छे तरीके से, और इसको अंदर डब्बे के रखते हैं और फिर इसको लेके जाते हैं, कार्गो करवाते हैं। ये देखें सर जी, ये डब्बा रख दिया, कबूतर भी इसके ऊपर चढ़ के बैठ गया। ठीक है, इसको बंद करते हैं और इसको मीरपुर के लिए कार्गो करवाते हैं। ये सर जी देख ले, 300 देना है, ठीक है, 1200 वसूल हो गया।